पर मेरे सिर तू गड़ुम पा के साबित कर दिता है कि तू ठीक है। जो चूचे दे मुंह वाला करते हैं जो तो तुसी मालिक ही हो कुत्तों की डीलर आ टोपी मार के मौला खुश रखे बाग लगे रहे। अस्सलाम वालेकुम जी, सज्जाद जट एक नवी वीडियो लैके तुहाडी सेवा च हाजिर है। प्यारे हो तुसी वेख रहे हो वेखो पंजाब साडा देसी चैनल। सुनियो अगर चैनल ते नवे हो तो सबसक्राइब कर लो, वीडियो नूं लाइक करो। अज तुहानूं असी ओ जानकारी देन जा रहे हैं कि जिहड़ी तुसी पहली दफ़ा सुनोगे। पाकिस्तान के बहुत वड्डे एक लैजेंड फनकार होए ने अदाकार नन्ना साहब, माशाला बहुत प्यारा फनकार। अज असी उन्हां दी जिंदगी दे कुछ छुपे राज तुहाडे नाल शेयर करन जा रहे हैं, सांझे करांगे, जिन्हां विचों अदाकारा नाजली उन्हां दीआं कुछ गल्लां बातां वी तुहाडे नाल शेयर करांगे असी कि किवें नन्ना साहब नाजली ते मर गए। वो किहड़ी फिल्म सी कि जिथों इन्हां नूं इश्क हो गया फिर नाजली नहीं सी बनदी ते फिर नन्ना किवें उहने अपनी जान दे दित्ती नाजली दे पिछे। ठीक है, की उहदी बीवी ने बाद च आख्या ते उत्ते की गुजरी, उहदे बच्चे नाल की गुजरिया नन्ने दे नाल। नाजली ने नन्ने दे खुदकुशी करन तो बाद नाजली ने की आख्या, की बयान दिता पुलिस नूं, वह सारा कुछ ही तुहाडे नाल असी जिहड़ा ना शेयर करांगे। उहनां दीआं गल्लां बातां उस जमाने दे अखबारात दे सारे टोटे तुहानूं अज असी विखावांगे, सारे बयानात पहली दफ़ा तुसी वेखोगे। ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਾਂਗੇ ਪਿਆਰਿਓ ਕਿ ਨੰਨਾ ਸਾਹਿਬ ਕਿਹੜੇ ਇਲਾਕੇ ਤੋਂ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਉੱਠ ਕੇ ਅਤੇ ਲਾਹੌਰ ਪਹੁੰਚੇ ਅਤੇ ਫਿਲਮਾਂ 'ਚ ਕਿਵੇਂ ਆਏ, ਫਿਰ ਕਿਹੜੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਬਤੌਰ ਐਕਸਟਰਾ ਫਿਲਮਾਂ ਨੇ, ਕਿਹੜੀਆਂ ਫਿਲਮਾਂ ਸੋਲੋ ਹੀਰੋ ਨੇ, ਫਿਰ ਕਿਹਦੇ ਨਾਲ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਜੋੜੀਆਂ ਬਣੀਆਂ ਅਤੇ ਕਿਹੜੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਆਖਰੀ ਫਿਲਮ ਹੈ ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਮਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕਿਹੜੀਆਂ ਫਿਲਮਾਂ ਰਿਲੀਜ਼ ਹੋਈਆਂ, ਨਾਜ਼ਰੀ ਨੇ ਕੀ ਬਾਅਦ 'ਚ ਕੀਤਾ, ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਬੀਵੀ ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਕੀ ਭਾਣੇ ਵਰਤੇ, ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਸ ਵੀਡੀਓ 'ਚ ਵੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲੇਗਾ। ਅਦਾਕਾਰ ਨੰਨਾ ਹੋਰਾਂ ਦਾ ਅਸਲ ਨਾਂ ਜੀ ਮੁਹੰਮਦ ਰਫੀ ਖਾਵਰ ਸੀ ਅਤੇ ਉਹ ਸਾਹੀਵਾਲ ਦੇ ਇਲਾਕੇ ਵਿੱਚ ਜੰਮੇ ਸਨ ਅਤੇ ਪੜ੍ਹਾਈ ਲਿਖਾਈ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹ ਬੈਂਕ ਵਿੱਚ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਹੋ ਗਏ, ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਚੈਨ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਸਕੂਨ ਨਹੀਂ ਸੀ ਉਸ ਆਪਣੀ ਮੁਲਾਜ਼ਮਤ ਵਿੱਚ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਅਦਾਕਾਰ ਬਣਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਸੀ, ਸ਼ੌਕ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫਿਲਮਾਂ 'ਚ ਕੰਮ ਕਰਨ ਦਾ। ਲਿਹਾਜ਼ਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀ ਕੀਤਾ ਕਿ ਉਸ ਮੁਲਾਜ਼ਮਤ ਨੂੰ ਛੱਡਿਆ ਅਤੇ ਲਾਹੌਰ ਅੱਪੜ ਗਏ ਅਤੇ ਲਾਹੌਰ ਆ ਕੇ ਸੋਹਣਿਓ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਟੇਜ 'ਤੇ ਆ ਕੇ ਅਤੇ ਐਕਸਟਰਾ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਸ਼ੰਮ ਕਰਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਅਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਕਿ ਜਦੋਂ ਫਨਕਾਰਾਂ ਵਿੱਚ ਛੋਟੇ ਮੋਟੇ ਰੋਲ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਮਿਲਣ ਲੱਗ ਪੈਂਦੇ ਨੇ ਤਾਂ ਫਿਰ ਫਨਕਾਰਾਂ ਵਿੱਚ ਥੋੜ੍ਹੀ ਬੰਦੇ ਦੀ ਇੱਕ ਜਾਣ ਪਹਿਚਾਣ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਅਤੇ ਕਈ ਵਾਰੀ ਐਸਾ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਤੁਹਾਡਾ ਪਲੇਅ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਨਾ ਸਟੇਜ 'ਤੇ ਅਤੇ ਅੱਗੇ ਕੋਈ ਫਨਕਾਰ, ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਡਿਊਸਰ, ਕੋਈ ਡਾਇਰੈਕਟਰ ਐਸਾ ਬੈਠਾ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਡਾ ਕੰਮ ਵੇਖ ਲੈਂਦਾ ਅਤੇ ਉਹਨੂੰ ਆਪਣੇ ਕਿਸੇ ਫਿਲਮ ਦੇ ਰੋਲ ਵਾਸਤੇ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਪਸੰਦ ਆ ਜਾਂਦੇ ਹੋ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਹੋਇਆ ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫਿਰ ਜਿਹੜਾ ਨੰਨਾ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਸਟੇਜ ਤੋਂ ਕੱਢ ਕੇ 1965 ਦੇ ਇੱਕ ਡਰਾਮਾ ਬਣਿਆ ਅਲਫ ਨੂਨ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨੰਨਾ ਦਾ ਰੋਲ ਵਾਸਤੇ ਕਾਸਟ ਕਰ ਲਿਆ ਅਤੇ ਨੰਨਾ ਦਾ ਨਾਂ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਐਸੇ ਡਰਾਮੇ ਤੋਂ ਮਿਲਿਆ ਜਿੱਥੋਂ ਫਿਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਪੱਕਾ ਆਪਣਾ ਨਾਂ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਨੰਨਾ ਹੀ ਰੱਖ ਲਿਆ। ਨਾਸ਼ਤੇ ਕਾ ਵਕਤ ਗਿਆ, ਦੁਪਹਿਰ ਕੀ ਰੋਟੀ ਕਾ ਵਕਤ ਗਿਆ, ਅਬ ਰਾਤ ਹੋ ਗਈ ਹੈ, ਆਪ ਲੋਗੋਂ ਨੇ ਖਾਣਾ ਖਾ ਲਿਆ। ਅਤੇ ਸੋਹਣਿਓ ਇਸ ਡਰਾਮੇ ਦੀ ਮਸ਼ਹੂਰੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋਈ, ਯੂਟਿਊਬ 'ਤੇ ਪਿਆ, ਤੁਸੀਂ ਵੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਫਿਰ ਇਸ ਡਰਾਮੇ ਦੀ ਮਸ਼ਹੂਰੀ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਗਲੇ ਸਾਲ 1966 ਵਿੱਚ ਵਤਨ ਕਾ ਸਿਪਾਹੀ ਫਿਲਮ ਮਿਲ ਗਈ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਇੱਕ ਬੜਾ ਅੱਛਾ ਰੋਲ ਸੀ ਅਤੇ ਇਸ ਫਿਲਮ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ 'ਤੇ ਇੱਕ ਨਾਤ ਅਤੇ ਇੱਕ ਮਜ਼ਾਇਆ ਗੀਤ ਵੀ ਫਿਲਮਾਇਆ ਗਿਆ। ਨਾਤ ਜਿਹੜੀ ਸੀ ਇਹਨਾਂ 'ਤੇ ਪਿਕਚਰਾਈਜ਼ ਹੋਈ ਉਹ ਸੀ ਜੀ, ਉਹਦੇ ਬੋਲ ਸਨ, ਯਾ ਨਬੀ ਸਲਾਮ ਅਲੈਕਾ, ਯਾ ਰਸੂਲ ਸਲਾਮ ਅਲੈਕਾ, ਸੁਬਾਨ ਅੱਲਾ, ਸਟਾਰਟ ਹੀ ਵੇਖੋ ਤੁਸੀਂ ਕੈਸਾ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਮਿਲਿਆ। ਅਤੇ ਜਿਹੜਾ ਮਜ਼ਾਇਆ ਗੀਤ ਫਿਲਮਾਇਆ ਗਿਆ ਉਹ ਹੈ ਜੀ, ਆਪਣੀ ਹੋ ਗਈ ਸ਼ਾਦੀ ਮਿਲੀ ਫੁੱਲੋਂ ਕੀ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦੀ, ਉਹ ਗਾਣਾ ਮਜ਼ਾਇਆ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਵੀ ਇਹਨਾਂ 'ਤੇ ਪਿਕਚਰਾਈਜ਼ ਹੋਇਆ ਸੀ। ਅਤੇ ਸੁਣਿਓ ਇਹ ਉਹ ਜ਼ਮਾਨਾ ਸੀ ਕਿ ਜਦੋਂ ਅਦਾਕਾਰ ਰੰਗੀਲਾ ਸਾਹਿਬ, ਫਿਰ ਮੁਨੱਵਰ ਜ਼ਰੀਫ ਸਾਹਿਬ, ਸ਼ਹਿਨਸ਼ਾਹ ਜ਼ਰਾਫਤ, ਫਿਰ ਜ਼ੁਲਫੀ, ਫਿਰ ਜੀ ਇਹਦੇ ਖਲੀਫਾ ਨਜ਼ੀਰ ਸਾਹਿਬ, ਨਿਰਾਲਾ ਸਾਹਿਬ, ਲਹਿਰੀ ਸਾਹਿਬ, ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਤੂਤੀ ਬੋਲਦਾ ਸੀ ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਗ੍ਹਾ ਬਣਾਉਣੀ ਮਜ਼ਾਇਆ ਅਦਾਕਾਰ ਲਈ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇੱਕ ਪਹਾੜ ਸਰ ਕਰਨਾ ਸੀ, ਲੇਕਿਨ ਇਸ ਬੰਦੇ ਨੇ ਕਰ ਦਿੱਤਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਦਾ ਇੱਕ ਤਾਂ ਜਿਸਮ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਮੋਟਾ ਸੀ, ਠੀਕ ਹੈ, ਕੱਦੂ ਵਾਂਗੂ ਜਿਹਾ ਪੋਪੜ ਜਿਹਾ, ਦੂਸਰੇ ਨੰਬਰ 'ਤੇ ਇਹਦਾ ਬੋਲਣ ਦਾ ਅੰਦਾਜ਼ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਕੀ ਨਿਰਾਲਾ, ਇੱਕ ਆਪਣੀ ਪਹਿਚਾਣ ਸੀ ਇਸ ਬੰਦੇ ਦੀ। ਅੱਲਾ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬੜੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, ਫਿਰ ਤੂੰ ਵਾਪਸ ਲੈਣਾ? ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ,
फिर जी अगले साल 1967 विच इन्हां नूं फिल्म मिल गई इंसानियत, जिदे विच अली इजाज साहब नाल इन्हां दी जोड़ी बन गई। बड़ा शानदार काम रहा। यह जोड़ी इन्नी ज़्यादा मकबूल हुई, लोगों पसंद की कि अगली फिर 7 दर्जन फिल्मों में इन्हां ने कट्ठिया काम किया। फिर अगली 1968 की संग दिल फिल्म बड़ी हिट हुई, उस इन्हों का तकिया कलाम बहुत ज़्यादा मशहूर होया सी, मनतक की रूह से। फिर 1970 की टैक्सी ड्राइवर, वो इन्हों का बड़ा शानदार रोल सी। फिर अत खुदा दा वैर 1970 की बड़ी सोहनी फिल्म है भी। फिर जी 70 की फिल्म चांद सूरज, वो अदाकारा नीलो फर नाल इन्हों का बड़ा शानदार काम सी, जिदे इन्हों दोनों के गाना भी एक बड़ा शानदार पिक्चराइज होया कि ये जमीन और है वो आसमान और है। तो इस गाने मसूद राणा साहब ने ते मैडम नूर जहां होर ने गाया सी। फिर 1971 की बाबल फिल्म में नन्ना साहब ने जो काम कर दिता है ना, कमाल कर दिता है, जिदे बेहोश हो जाते हैं तो फिर इन्होंने जुत्ती ला के ना वो संघाई जाती है, वह इन्हों का रोल जरा वेखन वाला। फिर 1972 की जिद्दी फिल्म में नन्ना ते मनवर जरीफ की जोड़ी बहुत ज़्यादा पसंद किया गया इन्हों के मजाइया किरदारा। फिर जी 1972 अदाकार रंगीला साहब ने, लैजेंड रंगीला साहब ने फिल्म बनाई जी दो रंगीले, जिदे अपना रंगीला दे उस्ताद का जो करैक्टर किया ना नन्ना साहब ने किया, बहुत ही आला सोहना रोल किया, जिदे इन्हों का एक तकिया कलाम हुंदा है काके में गैटस हैंगे। मैनू जाती तौर पर इन्हों का यह जरा जुमला है ना इंतहा का पसंद है। तो फिल्म ही बड़ी शानदार वेखन वाली, यूट्यूब पर पई है, जरूर तुम वेखिए। फिर जी शहनशाह ज़राफ़त, मनवर ज़रीफ़ साहब की बतौर हीरो सब तो वड्डी फिल्म उन्होंने 1974 की नौकर वोटी का, वो नन्ना साहब का रोल तो इन्ना अक्सर है मगर वो पूरा रोल जरा ना पूरी फिल्म तो है भी है। हूँ तुम आखोगे वह किड़ा आ गया जी, सुन लवो तुसी फिल्म वेखोगे रोल वेखोगे तो याद आ जाएगा, वाकई लगेगा यार मैं गल ठीक की। वो की है जी कि जदों मुनव्वर ज़रीफ घरों भज जाता है तो अदाकार बनने के शौक में स्टूडियो पहुँच जाता है, हूँ स्टूडियो तो बाद जिहड़ा ना चौकीदार अगे हुंदा वो गेट के अंदर इन नहीं होण दिंदा किसी नूं, उत्थे इन्हें डांग दे उत्ते कपड़े टंगे ने मुनव्वर ज़रीफ ने तो वी खड़ा हुंदा, इन्नी देर नूं नन्ना जिहड़ा ना ये एक अदाकार हुंदा इस फिल्म में वो स्टूडियो आउंदा शूटिंग वास्ते अपनी कार तो उतरदा ना, तो ये भज के मुनव्वर ज़रीफ उहदे कोल जांदा, तो मुनव्वर ज़रीफ आते हैं नन्ने नूं जदों वेख के कार तो उतरदा ना तो भज के अगे हुंदे ने, तो आते हैं नन्ना साहब अल्लाह पाक ने तुहानूं बड़ी इज्जत दित्ती है, तो नन्ना साहब जदों अगों जिहड़ा फौरी जिहड़ा जवाब दिंदे ने ना वो मज़ेदार सुनने वाला, कहिंदे ने तूं वापस लैण आया, तूं वापस लैण आया, नहीं नहीं, कमाल कर दित्ती है नन्ना साहब ने, अल्लाह पाक तुहाडे दर्जात बुलंद फरमाए। तो नन्ना साहब नूं बतौर हीरो पहली जी बतौर टाइटल रोल जी पहली फिल्म मिली वो जी 1975 की साजा माजा, इन्हों के नाल अलीजा सन, जिदे दो पागलों का रोल इन्होंने दोनों ने किया, बड़ी सोहनी फिल्म हो गई। फिर 1976 की मफरूर फिल्म में अदाकार नन्ना साहब बतौर गुलूकार भी एंटर होए, तो एक गाना गाया उन्होंने कि टक टक बोले दिल मैनू सीने ला के मिल, आवाज़ तो चंगी सी पता नहीं अगे उन्होंने क्यों इस फील्ड में चुगया नहीं कि अदाकारी वाले पासे रह गए। फिर नन्ना साहब ने जी जदों 70 की दिहाई जी मुक रही थी ना तो वह 3-4 फिल्म करैक्टर एक्टर दीतियाँ की कमाल भी उन्होंने काम कर दिता है, वह बंदे ने यह नहीं वेख्या कि मेरा हीरो बनने का जमाना है तो मैं यहोजे बुढ़े बारे के रोल ना करा, नहीं, एक्टर इन ही कहते हैं कि जो मिले वो तो पूरा उतरे तो दसे यार इस रोल में कि वाकई यार ये मेरे तो सिर्फ जचता है, ये मेरे वास्ते रोल लिखा गया। 1975 की फिल्म नौकर, 1977 की ससुराल फिल्म में जिहड़ा इन्होंने करैक्टर एक्टर कर दिते ने ना, मैं कहना इन्हों तो वध भी कोई नहीं कर सकता। तो 1978 की फिल्म आवाज़ में इन्हों का एक जुमला इन्ना ज़्यादा मशहूर होया कि अज भी सुनीए तो सुरूर आता बंदे नूं कि इन्हां दे पुत्र बने सन उस फिल्म में अपना मुहम्मद अली साहब, तो पोतरे बने सन वहीद मुराद, तो उन्हां दीआं जनानियां हुंदीआं ने नगमा बेगम ते शबनम, जिन्हों का तारफ कराद हो नन्ना साहब आते हैं कि ये मेरी बहू है और ये हू बहू है, कि कमाल यार कितों बंदा डायलॉग कड़ लेंदा इस की अंदाज सी बोलन का। फिर जी प्यारियो 1978 की फिल्म नन्ना साहब की प्ले बॉय, की फिल्म है यार कि बंदा यूरोप जाता पाकिस्तानी हों यूरोप टुर जाता उत्थे जाके अक जाता तो अपने मुल्क नूं बहुत याद करता, तो इन्हों के उत्ते एक गाना पिक्चराइज किया गया कमाल हो गई, वो मैं विलायत कानू आ गया मेरे मौला मैनू कढ़ लाए इतों, जिहड़ा कि शौकत अली साहब ने गाया सी, इन्हां ते पिक्चराइज होया सी।
एहो जिहे रोल अगों 1986 की फिल्म वाइट गोल्ड विच भी नन्ना साहब ने अदा किया सी। ते फिर शौकत अली साहब का ही गाना इन्हां ते पिक्चराइज होया, वह गाना भी बहुत ज़्यादा मशहूर मजाइया सी, ओए अमरीका वालो अपनी कुड़ी संभालो, इस वलैती मेम नाल मेरा नहीं गुजारा, इहो जे विआह कोलों मैं चंगा सां कुवारा, जिहड़ा इन्हां ते पिक्चराइज होया ते कमाल कर दित्ती इस बंदे ने यार। तो प्यारियो हूँ तुहानू दस्सने आ कि नन्ना ने जिहड़ियां फिल्मां विच एज ए हीरो काम किया वह कहड़ियां ने। 1979 का साल जिहड़ा ना नन्ना साहब की लाइफ का टर्निंग पॉइंट साबित होया, वह किवें जी कि इन्हां नू बतौर सोलो हीरो फिल्म मिल गई जिहदा नाम सी टैका पहलवान। वो यूट्यूब पर पई फिल्म है, की कमाल ते सोहनी साफ सुथरी फिल्म है जिदे विच इन्हां ने एक बदमाश मजाइया बदमाश का रोल किया है कि टांगे ते बह के पूरे शहर का चक्कर लाता, एक गाना भी गाता है मैं वां टैका पहलवान जिहड़ा कि मसूद राणा साहब ने गाया। बहुत सोहनी फिल्म है, जरूर वेखो, तुहानू अपना जिहड़ा ना नन्ना साहब की अदाकारी एक पीक ते नज़र आएगी। तुसीं आखोगे कि वाकई यार एक लैजेंड होया है। इस फिल्म विच इन्हां दी हीरोइन बनी सी अदाकारा नाजली, जिथों सारे अगे रौले तो फसाद की जड़ जी ना इस फिल्म में कहा जाता है जी कि वह नाजली, तो फिर बंदा रह गया। अगे चल के इन्होंने नाजली तो इन्होंने इस जोड़ी ने कोई लगभग 50 फिल्मा कट्ठिया कीतियां। ये दौर सी सोनियो नन्ना दे अरूज दा कि 1979 ही इन्हें टैका पहलवान तो बाद इन्होंने दुबई चलो फिल्म मिल गई, हालांकि वह जमाना जोड़ा है ना सुल्तान राय साहब का जमाना सी, एक्शन फिल्मों का, यूसुफ खान का जमाना, इकबाल हसन का जमाना, पर इन्हां दी मजाइया फिल्म आ गई जी दुबई चलो, जिदे विच काम कीता टाइटल रोल सी नन्ना दा ते अलीजाद साहब दा। ये दोनों ने जोड़ी ने वो धमाल मचाई ना सिनेमा ते कि दुनिया इन्हां ते फिदा हो गई। फिर 1980 दी बड़ी ही शानदार कहानी ते मबनी फिल्म सौरा ते जवाई, वह भी बड़ी सोहनी फिल्म इन्हां दी। फिर जी अदाकार नन्ना साहब ने रिस्क लिया, ठीक है, नवें पास नवी फील्ड एक जी चुग ली कि वह हदायतकार बन गए। तो पहली फिल्म उन्होंने 1980 बनाई बतौर डायरैक्टर वड्डा थानेदार, जिदे मुमताज़ के हीरो बने। तो फिर 1983 उन्होंने बतौर प्रोड्यूसर फिल्म साज के तौर पर उन्होंने फिल्म बनाई जी आखिरी दुश्मन। पर जे नन्ने की 1981 की साला साहब फिल्म का जिक्र ना किया जाए तो नन्ना साहब की जी स्टोरी है ना वो अधूरी रह जाएगी। अलताफ सैन ने वो कमाल कर दिता है ना, एक फैमिली फिल्मा बनाने वाले हदायतकार ने, अगर तुसी उन्हां दे बारे सारी जानकारी जानना चाहते हो कि उन्होंने केड़ी हीरो नाल इश्क होया तो उहदी असी बायोग्राफी की है, स्टोरी की है, मैं लिंक जरा डिस्क्रिप्शन पा दाँगा, तुसी वो वेख सकते। ये साला साहब वो वाहद फिल्म है कि जिन्हें घर की जड़िया कहानियां तो बनी वो फिल्म है कि जिन्हें लोगों की जिंदगी बदल दतिया, बहुत सारे घर में जोड़े फसाद सन उन्होंने फसादों विखाया गया कि जड़ स्टार्ट कितों होंद। फिर बहुत सारे घराने ये फिल्म वेख के तो सुधर भी गए सन। तो 1981 इस साल ही इन्ने ज़्यादा रूझते सन नन्ना साहब कि इस साल इन्ह दियाँ 20 फिल्मा सैनमें लगियां, जिन्हों ने हर तरह के रोल किए, सोलो हीरो भी, फिर टाइटल भी, फिर मजाइया भी किए, फिर एक्शन विच भी काम किया। फिर अथरा पुत्र इन्हों की बड़ी शानदार फिल्म है जिदे विच इन्हां ते एक बड़ा मजाइया गीत फिल्माया गया कि कल्ला मर चलिया, कुवारा मर चलिया, सर तो लैके पैरां तक सारा मर चलिया, की कमाल यार उहदे ते अदाकारी की नन्ना साहब ने। फिर 1982 की दोस्ताना फिल्म, उहदे विच अदाकार नन्ना ने एक अन्ने हाफज़ का रोल किया, मजाइया रोल है यार, तुसीं वेखोगे ना ते तुसीं आखोगे सुभान अल्लाह की यार बंदा अदाकारी कर दिंदा। फिर 1984 दी नन्ना ते अलीजाद ने टाइटल रोल किया, तो फिल्म आई जुदाई, एक घर की कहानी, बहुत ही शानदार ते सोहनी फिल्म है। फिर राजा ते रानी, नन्ना ते अलीजाद, अगर उहदा जिक्र ना किया जाए उस फिल्म में सब तो वड्डा ते मेन रोल जिहड़ा अदाकार नन्ना ने किया, पहले मजाइया रहा संगीता दे नाल, रानी भी उहदे विच। फिर जदों इन्हां दी बीवी जिहदे नाल प्यार हुंदा है वह फोत हो जाती है तो इन्हां दा एक बच्चा छोटा हुंदा है, फिर जिहड़ी वह एक जज्बाती ते एक गमगीन अदाकारी जिहड़ी इन्हां ने कर दित्ती है नन्ना साहब ने। मजाइया तो तुसीं उन्हां नूं बड़ियां फिल्मां 'च वेख्या, लेकिन राजा राणी यूट्यूब ते फिल्म पई है, तुसीं वेखोगे ना टाइटल रोल इन्हां ने कीता, ठीक है, इन्हां दी अदाकारी वेखोगे तुहानूं पता लगेगा कि यार अदाकार होया कोई। ये वो जमाना सी फिर कि जदों अरूज दा जमाना इस बंदे दा, लेकिन अपने आप ते इन्हें जवाल लैण दा, अपने करतबां की वजह तो बंदे ते जद जवाल भी आउंदा, ठीक है ना, माजरत दे नाल
क्योंकि ये नाजली दे इश्क विच पै गए सन, अपनी बीवी बच्चे नूं टाइम ही नहीं सी देंदे, भुल गए सन उन्होंने, सिर्फ इन्हां नूं नाजली नज़र आउंदी सी हर वेले। इन्हां दा घर दा माहौल डिस्टर्ब हो गया सी, लेकिन इन्हां नूं परवाह नहीं सी, ते परवाह अगली नूं भी कोई नहीं सी, नाजली नूं भी इन्हां नाल कोई परवाह नहीं सी, कोई लगाव नहीं सी। ते नन्ना तंग आ गया सी कि एक पासे घर दे मामले ते असरां दे ने, दूसरे पासे नाजली नहीं मानदी जिहदे नाल इंतहा दा इश्क सी उस बंदे नूं, इंतहा दा। कि स्टूडियो विच चर्चे सन हर पासे कि नन्ना तो ग्यो काम सी, ते वाकई कमों तुर गया सी, उन्हूं परवाह ही नहीं सी मैं की करन डिया, कि मेरा रूज दा जमाना ते मैं किहड़े चक्करां च पै गया। फिर उस बीबी मगर कि जिन्हों उहदी परवाह भी नहीं। फिर एक दिन वह इन्ने कु तंग आ गए कि उन्होंने अपनी वालदा नूं आख्या कि अम्मा जी मैनूं इह पिस्तौल चाहीदा। ज़ाहरी गल माँ सी, फिर माँ की इजाजत नाल ही है ना, हुण माँ पिस्तौल ना दे, उन्हूं पता ही हर वेले अगे उखड़िया उखड़िया रहिंदा, परेशान रहिंदा, कोई वाद घाट ना कर दे। उन्हें क्या कसम दी कि अम्मा जी मैं सिर्फ यदा नवा लसेंस जोड़ा ना न्यू करवाना, लिहाजा मैंने दो। चलो जी, माँ सी वो मन की कसम से उन्हें देता, इन्हें पिस्तौल फड़ दी अंदर वड़िया, तो अपने आप में ठा किया जाता रही। ये जून 1986 की गल है कि जदों इस दुनिया तो रुखसत हो गई उस बीबी के पिछे कि जिन्हों इन्हों की परवाह ही नहीं सी। ते नन्ना साहब की हुण इत्थे आखिरी फिल्म तो उन्होंने थोड़ी जी गलबात करके ना, तो अगे उन्हों की बीवी बच्चे तो नाजरी ने की आख्या वो सारिया तस्वीरों के नाल तुहानू विखाने आ सी। नन्ने होरां दी आखिरी फिल्म 1991 की भसूड़ी बादशाह, बहुत सोहनी फिल्म है, सुपरहिट मूवी है, अलीजाज इन्हां दे नाल जोड़ी, तुहानू पता है जोड़ी ने बड़िया बड़िया कामयाब फिल्मां दित्तियां, तो आवाम बहुत ज़्यादा इन्हां नूं पसंद करदी सी। मैं जाती तौर पर इन्हां दा बहुत वड्डा फैन। उहदे च इन्हां दी जोड़ी सी जी दुरदाना रहमान नाल। दुरदाना रहमान नूं एक डायलॉग बोलदे ने, वह बहुत ज़्यादा मशहूर होया सी डायलॉग, कहिंदे ने दुरदाना रहमान नूं कि मैं, मेरा नाम है बादशाह ते तेरा नाम है मलका, तो जे असी विआह कर लईए तो साढ़े चो सोच किन्ने प्रिंस जिहड़े ने जम्मणगे। हाँ जी, ये बहुत ज़्यादा जरा डायलॉग इन्हों का जरा मशहूर होया। तो वेखो, रब का करना ऐसा है कि इस फिल्म आखिरी फिल्म जी ये नन्ना साहब खुदकुशी करते हैं, इन्हों का अंजाम ही मौत होंगे, तो रियल लाइफ भी उ काम होया। तो नन्ने होर कोई 400 के करीब फिल्मां कीतियां, तो हर जबान च ना काम किया, खासकर पंजाबी जबान च सब तो बहुत फिल्म इस बंदे दी। तो तुहानू पता है कि नन्ना साहब ने खुदकुशी करन तो पहले, अपने आप नूं गोली मारन तो पहले एक खत भी लिखिया सी। वो खत विच की आख्या सी वह भी तुहानू विखाने आ सी। उन्हां लिखिया सी कि मैं खुदकुशी अपनी मर्जी ना कर रहा हूँ, इहदा किसे नूं मेरे तो बाद किसे नूं इहदा जिम्मेदार ना ठहराया जाए, ये खुद लिखिया सी उन्होंने, ऐ वेख लो। तो इहदे विच जिहड़ा ना आखिरी दीदार भी नाजरी नूं नसीब नहीं सी होया, नन्ना दा करन नहीं सी दिता गया, क्योंकि सब नूं पता सी कि इहदी मौत दे कारण ही तू बनी। वो फिर रोंदी रही, बड़ी उन्हें तरले ते मिन्नतां लीलां लईआं कि मैनूं एक दफ़ा वेख लैन दो, पर नहीं वेखण दिता गया। फिर पुलिस ने इन्हां नूं शामले तफतीश भी कीता, ते फिर नन्ने दी जिहड़ी बीवी है नासरा, तो उहदे बच्चे नूं भी शामले तफतीश कीता। यह 2 जून 1986 के दिन का अखबार है जी, जिदे सारा जरा छापिया गया। यह कहानी है जी अदाकार नन्ना साहब की। अल्लाह पाक के दुआ करांगे कि मालका इंसान से तेरा बंदा सी, गलती बेशक हुई उहदे कोल, तू तो बख्शन वाला है मालका, तेनू कौन पूछन वाला है। अल्लाह सुने अपने हबीबे मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम होरां दे सदके उन्होंने माफ़ करके उन्होंने अगले जहां सवार दे, मालका रहमता कर उन्होंने सब ते। दियो इजाजत सोहणियो, उम्मीद करांगे तुसी वीडियो नूं पसंद फरमाओगे। अपना बहुत सारा ख्याल रखो, अल्लाह बेली।